तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं जगन्नाथपुरी मंदिर के बारे में, जहाँ पर श्री कृष्ण की मूर्ति की नहीं बल्कि स्वयं उनके हृदय की पूजा की जाती है। उस जमाने में बनने के बाद भी इसका आर्किटेक्चर इतना साउंड प्रूफ है कि बगल में समुद्र होने के बावजूद इसकी लहरें जरा सी भी मंदिर के अंदर सुनाई नहीं देती हैं। इतना ही नहीं, जगन्नाथपुरी मंदिर की चोटी की परछाई भी नहीं बनती है। इसका जो सुदर्शन चक्र है उसको किसी भी एंगल से देख ले वो सेम ही नजर आता है हर एंगल से। और मंदिर की चोटी पे जो ध्वज लहराती है वो हमेशा हवा के विपरीत दिशा में लहराती है। श्री कृष्ण की सबसे खास महिमा की यहाँ पर लाखों श्रद्धालु आते हैं, उनके लिए जो प्रसाद बनता है उसका एक भी दाना वेस्ट नहीं होता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।